हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल प्रॉफिट स्टडी में। तो आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं रेलवे अप्रेंटिसशिप 2023 के अंतर्गत यहाँ पे मेट्रो से अप्रेंटिसशिप का भर्ती का नोटिफिकेशन रिलीज कर दिया गया है और जितने भी आईटीआई कैंडिडेट सभी इसके लिए एलिजिबल होंगे। वीडियो के आगे जानेंगे कि फाइनली अगर हम मेट्रो रेलवे से अप्रेंटिसशिप करते हैं तो आपको परमानेंट वैकेंसी में 20% का कोटा मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा, वो हम वीडियो के आगे देखेंगे। और सबसे बड़ी बात, ये जो लास्ट डेट रखा गया है 8 फरवरी तक आप सभी के पास इसका लास्ट डेट है। 8 फरवरी से पहले आप सभी को फॉर्म अप्लाई कर देना है। और इसी वीडियो में हम देखेंगे कि फाइनली आपको फॉर्म कैसे अप्लाई करना है, कौन कौन से लोग एलिजिबल होंगे और सबसे इंपॉर्टेंट कि एज लिमिट वगैरह क्या है, प्रोसेसिंग फीस लग रहा है या फिर नहीं लग रहा। तो चलिए करते हैं वीडियो की शुरुआत। उससे पहले जो लोग भी चैनल पे फर्स्ट टाइम है सब्सक्राइब करके बेल बटन को ऑन कर दीजिएगा ताकि इसी तरह भर्ती का इन्फॉर्मेशन आप सभी को मिलती रहे। डिस्क्रिप्शन में आपको व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक मिलेगा, जरूर जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। छोटे मोटे अपडेट पीडीएफ वगैरह आपको वहां पर भी देखने को मिलते रहते हैं। इससे पहले भी अभी रेलवे का नॉर्थ वेस्टर्न रेलवे का फॉर्म अप्लाई हो रहा, साउथ सेंट्रल का हो रहा, उसके बाद साउथ ईस्टर्न का हो रहा। तो 3 रेलवे का अप्रेंटिसशिप का फॉर्म अप्लाई हो रहा। नहीं किए हैं तो फटाफट करके कर दीजिए क्योंकि सभी का जो लास्ट डेट है वो बहुत नजदीक आ रहा। और जैसे जैसे लास्ट डेट आपका नजदीक आते जाता है आपको ट्रैफिक देखने को मिलता है, वहां पे सर्वर भी बिजी होने लगता है, फिर आप पेमेंट नहीं होगा तो किसी का कैटेगरी सेलेक्ट नहीं होगा, तो डिफरेंट टाइप का यहाँ पे प्रॉब्लम जो है देखने को मिलते रहेगा। तो चलिए हम सीधे चलते हैं मेट्रो रेलवे का जो नोटिफिकेशन रिलीज किया गया है अप्रेंटिसशिप के रिगार्डिंग, नोटिफिकेशन पे चलते हैं और पूरा डिटेल से समझने का कोशिश करते हैं। फाइनली हम आ गए हैं इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे और ये जो नोटिफिकेशन रिलीज किया गया है गुजरात मेट्रो रेल कॉर्पोरेशन जीएमआरसी लिमिटेड की तरफ से रिलीज किया गया है। डेट देखिए 25 जनवरी 2023 के डेट में नोटिफिकेशन रिलीज किया गया है। आपका एडवर्टाइजमेंट नंबर है एंगेजमेंट फॉर अप्रेंटिसशिप अंडर द अप्रेंटिसशिप एक्ट 1961। अगर इसमें टोटल बात करेंगे तो देखिए आपको क्या बताया गया है कि गुजरात मेट्रो रेल कॉर्पोरेशन लिमिटेड ए 50-50 स्पेशल पर्पस व्हीकल SPW ज्वाइंटली ऑनर बाय द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। हालांकि देखिए इसको जो ऑर्गेनाइज करती है, इसको जो चलाती है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंडरटेकिंग में इसका जो सारा प्रोग्राम है होता है। और गवर्नमेंट ऑफ गुजरात, ठीक है, गुजरात के तहत भी, गवर्नमेंट ऑफ गुजरात के तहत भी इसका जो सारा वर्किंग का प्रोसेस है वो किया जाता है। सबसे इंपॉर्टेंट आता है कि गुजरात मेट्रो रेल कॉर्पोरेशन जीएमआरसी लिमिटेड इनवाइट्स ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर एलिजिबल आईटीआई होल्डर एंड डिप्लोमा टेक्नीशियन इन द फील्ड ऑफ इंजीनियरिंग ऑफ इंडियन नेशनल एज अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग अंडर दी मुख्यमंत्री अप्रेंटिसशिप योजना। तो इसमें देखिए आप चाहे आईटीआई पास हैं या फिर आप डिप्लोमा पास हैं, दोनों तरह के कैंडिडेट यहां पे फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। आईटीआई पास वाला भी और डिप्लोमा पास वाला भी। आप कौन कौन से आईटीआई में कौन कौन सा ट्रेड है वो देख लीजिए। पर उससे पहले आपका जो पोस्टिंग रहेगा, जो 1 साल का आपका ट्रेनिंग होगा, वो देख लीजिए कहां होगा। गांधीनगर और अहमदाबाद में आपका यहाँ पे 1 साल का ट्रेनिंग होगा अप्रेंटिसशिप के तौर पर। सबसे पहले हम जानते हैं टेक्नीशियन अप्रेंटिसशिप आईटीआई का, जिसमें आपको यहाँ पे आईटीआई इलेक्ट्रीशियन और आईटीआई मैकेनिकल फिटर से यहां पे ऑप्शन दिया गया है, मतलब 2 ही ट्रेड वाले अप्लाई कर सकते हैं। नंबर ऑफ पोस्ट का बात करें तो आपका इलेक्ट्रीशियन में 21 पोस्ट है और मैकेनिकल में आपका 9 पोस्ट है। वहीं अगर टेक्नीशियन अप्रेंटिसशिप डिप्लोमा को भी देखते हुए चले तो डिप्लोमा में आपका इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल सेम 2 ब्रांच को रखा गया है, 10 और 5 सीट इसमें रखा गया है। अगर वहीं एज लिमिट का बात करें तो उससे पहले यहाँ पे आईटीआई का जो सीट है अप्रेंटिसशिप का उसमें टोटल 30 सीट है, ठीक है, और 15 सीट आपका इधर, मतलब 45 सीट पे आपका गुजरात की तरफ से रेलवे से अप्रेंटिसशिप का भर्ती का नोटिफिकेशन रिलीज किया गया है। एज लिमिट का बात करें तो मिनिमम आपका 18 है, मैक्सिमम आपका 25 साल होना चाहिए। 8/2/2023 से आपका डेट का जो है काउंट किया जाएगा। रिक्वायरमेंट क्वालिफिकेशन में देख लीजिए कि रिक्वायरमेंट क्वालिफिकेशन में आपको यहाँ पे क्या बताया जा रहा। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए पास 10th और मैट्रिक एग्जाम अंडर 10+2 सिस्टम ऑफ education or its equivalent and ITI pass in the concerned trade from an institute recognized by NCBT और GCBT। मतलब NCBT वाले कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं या फिर GCBT वाले अप्लाई कर सकते हैं। SCBT वाले अप्लाई नहीं कर सकते हैं। GCBT दिया है, मतलब गुजरात का जो गवर्नमेंट है वहां का दिया है, ठीक है, और एक NCBT तो आपका है ही। नेक्स्ट अगर यहाँ पे देखते हैं डिप्लोमा वाले के लिए तो यहाँ पे 3 साल का जो आपका डिप्लोमा इंजीनियरिंग कोर्स रहता है, अगर वो आप किए हैं तो ही फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। एज में आपको कितना छूट देखने को मिलता है वो फाइनली देख लीजिए, स्टाइपेंड भी देखेंगे आगे हम। एज क्राइटेरिया का बात करें तो मिनिमम आपका 18 साल है, मैक्सिमम आपका 25 साल है। 8 फरवरी के डेट से आपका डेट जो है काउंट किया जाएगा। वहीं अगर बात करें एज रिलैक्सेशन में तो आपका ST SC से है तो आपको 5 साल का, OBC से है तो आपको 3 साल का छूट देखने को मिलेगा। स्टाइपेंड का बात करें तो 9,000 रुपये आपको आईटीआई वालों को दिया जाएगा और यहाँ पे डिप्लोमा होल्डर को 10,000 रुपया दिया जाएगा, ठीक है। आईटीआई 9,000 और डिप्लोमा 10,000। उसके बाद अगर बात करें तो आपका ट्रेनिंग कब तक होगा, तो यहाँ पे ट्रेनिंग देख लीजिए 1 ईयर, 1 साल का आपका ट्रेनिंग होने वाला है। सिलेक्शन मेथड यहाँ पे क्या है, तो सिलेक्शन मेथड को देख लीजिए कि सिलेक्शन
ऑफ द अप्रेंटिसशिप विल बी थ्रू रिटेन टेस्ट, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट और पर्सनल इंटरव्यू विच विल बी कम्युनिकेटेड टू एप्लीकांट थ्रू देयर रजिस्टर्ड ईमेल आईडी। फाइनल सिलेक्शन विल बी डन बेस्ड ऑन द मेरिट एंड रिजर्वेशन रूल। तो जो भी आपका यहाँ पे सिलेक्शन होगा, यहाँ पे आपका मेरिट के आधार पे सिलेक्शन नहीं होगा, ठीक है, मेरिट के आधार पे यहाँ पे सिलेक्शन नहीं होगा कि 10th के आधार पे सिलेक्शन हो गया, 10th प्लस ITI के एवरेज मार्क्स पे सिलेक्शन हो गया, ऐसा इसमें देखने को नहीं मिलेगा। इसमें आपका सिलेक्शन या तो रिटन एग्जाम के थ्रू होगा या फिर कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के थ्रू होगा, नहीं तो आपका इंटरव्यू के थ्रू होगा। वो डिपेंड करता है कि यहाँ पे कितना ज्यादा फॉर्म अप्लाई होता है। जैसा फॉर्म अप्लाई होगा उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे डिपार्टमेंट काम करेगा। अगर कम फॉर्म अप्लाई होगा तो उसमें आपको इंटरव्यू के थ्रू सिर्फ हो जाएगा। अगर ज्यादा फॉर्म अप्लाई होगा तो उसमें आपका रिटन टेस्ट भी होगा और अब इंटरव्यू भी होगा। चलिए नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं कि लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट देख लीजिए। तो लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट एंड ओरिजिनल टू बी बाउट फॉर वेरिफिकेशन शैल बी एस्टिमेटेड टू दी सेलेक्टेड कैंडिडेट। जो भी कैंडिडेट सेलेक्टेड होंगे उनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट सब कुछ लेके जाना है। ऑन सक्सेसफुल कंप्लीट ऑफ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन एंड एक्सक्यूशन ऑफ अप्रेंटिसशिप कॉन्ट्रैक्ट एग्रीमेंट लेटर ऑफ अप्रेंटिसशिप सेल बी इशू टू दी कैंडिडेट। जब आपका यहाँ पे सारा कुछ सक्सेसफुली हो जाएगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वगैरह, तो आपको यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट साइन करवाकर कॉन्ट्रैक्ट एग्रीमेंट के बाद आपको यहाँ पे लेटर भी प्रोवाइड किया जाएगा। जनरल इंस्ट्रक्शन है वही आपको बताएगा कि TADA कुछ भी आपको यहाँ पे नहीं दिया जाएगा। रहने खाने का बंदोबस्त जो आपको यहाँ पे खुद करना होगा, ठीक है। आपको सिर्फ स्टाइपेंड के रूप में ITI वालों को 9,000 और बिना ITI वालों को मतलब डिप्लोमा वालों को 10,000। हाउ टू अप्लाई आपको कैसे करना है? तो देखिए ITI वाले जितने भी कैंडिडेट पोर्टल से जाके अप्लाई करेंगे और डिप्लोमा के जितने भी कैंडिडेट हैं MHRD पोर्टल से अप्लाई करेंगे, ठीक है। MHRD पोर्टल से अप्लाई करेंगे डिप्लोमा वाले, और NAPS वाले जितने ITI वाले जितने भी NAPS पोर्टल से अप्लाई करेंगे। देखिए आपको लिंक भी यहाँ पे दिया हुआ है। ये नोटिफिकेशन जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से डाउनलोड कर लीजिएगा, नहीं तो व्हाट्सएप ग्रुप में भी आपको मिल जाएगा, वहां से भी जाकर फाइनली डाउनलोड करके देख सकते हैं। एक बार अप्लाई करने से पहले जरूर पढ़िएगा। यहां पे देखिए आपको बताया गया है कि टेक्नीशियन ITI इलेक्ट्रीशियन अपॉर्चुनिटी कोड आपका ये है, ठीक है। पूरा डिटेल से हम बता दे रहे हैं, देख लीजिए, ताकि किसी भी तरह का प्रॉब्लम आपको अप्लाई करते टाइम ना हो। आपको जाना है NAPS वेबसाइट पे, ठीक है। वहां पे अपना जाके लॉगिन कर लेना है। अगर आपने यहाँ पे अपना प्रोफाइल नहीं कंप्लीट किया तो प्रोफाइल बना लीजिएगा, ID बना लीजिएगा। लॉगिन करने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है, अपॉर्चुनिटी कोड ये है इलेक्ट्रिकल का। मैकेनिकल का बात करेंगे तो मैकेनिकल का आपका अपॉर्चुनिटी कोड ये है। सारा कुछ सेम है, पर यहाँ पे देखिए लास्ट में आपका 11 है और यहाँ पे लास्ट में 12 है, बस अंतर आपको इतना ही देखने को मिलेगा, ठीक है। ये सारा कुछ देख लेना। इंपॉर्टेंट डेट बहुत जरूरी है, देख लेते हैं। तो 25 जनवरी को नोटिफिकेशन रिलीज किया गया और लिंक भी एक्टिव इसी दिन से कर दिया गया। लास्ट डेट का बात करें तो वीडियो की स्टार्टिंग में ही बता दी कि 8 फरवरी के रात 12 बजे से पहले सभी कैंडिडेट यहाँ पे सक्सेसफुली अप्लाई कर सकते हैं। चलिए टाइम एंड डेट ऑफ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, तो ये आपको यहाँ पे आपके मेल पे इन्फॉर्म किया जाएगा। तो जो भी आप ईमेल ID डालिएगा या फिर अपना कॉन्टैक्ट नंबर वहां पे आपका होगा, सब कुछ सही फिल करिएगा, नहीं तो आप सेलेक्ट अगर होंगे फिर भी आपको अगर यहाँ पे प्रॉपर इंफॉर्मेशन नहीं मिल पाएगा तो आप यहाँ पे रिजेक्ट हो जाओगे, ठीक है। तो जो भी जानकारी था यहाँ पे हम लोगों ने कवर कर लिया। बाकी इसके रिगार्डिंग अगर आपके मन में कोई भी डाउट होगा तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। चलिए आज के लिए इतना ही। बाकी जो लोग भी चैनल पर फर्स्ट टाइम है सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करके बेल बटन ऑन कर दीजिएगा ताकि इसी तरह भर्ती का इन्फॉर्मेशन आप सभी को मिलती रहे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।